जय श्री कृष्ण राधे राधे। तो आज ना मुझे मस्त गोटे रेसिपी सेयार कर लडू जोटा कि घरे बनैबी आप जानी यहाँ बनैर कारण बाबू पाखे लगे। सो आज मुझे भाविली कि चलते आपण पाखे भी सेयार करदेवी। तो प्रोसेसटा तो स्टार्ट करिया आप दीदी एत गेटअप रेसिपी बनइबे नाई नाई एक्चुअली मत ना कि रिल्स बनवार था। सो से मुझे गेटअप नहीं तार भर मन पड़ा जाऊँगी यही गेटअप आज गोटे रेसिपी सेयार करा जाऊ। तो से मुझे फटाफट पलि आसी सब रेडी भी कर सारी एवं आपण पाखे सेयार करी। तो चलतु आम आरंभ करवा आज हूँ मस्त रेसिपी। जदि आपण मानक आज भल लगी रेसिपीटा कमेंट गोटे लाइक गोटे करेंगे। आज नुआ आसछन्ती सब्सक्राइब करी जीवा बेले सब्सक्राइब गोटे करके जीवे। मो गजरा बांधली कसी गला ठीक अच्छे चलो गजरा इम्पोर्टाट नुह ओके गरम भी कर। तो फास्ट मुना ये बेसन नेबी आ बेसनटा मुझे को कंपानी रुचि बोधे रुचि बेसनटा बहुत बढ़िया लगुच ढोकला बहुत बढ़िया आउ तो से मुझे रुचि नौची। तो चलतु मुझे देखिए दूसरी बेसन नेबी। तो जहा जो बेसन हेले भी चलो सेटा नुहे जे गोटे ब्रांड जिनस आने निहाती दरकार सेमती किसी ना जेटा भी नेले चलो। तो चलो मुझे टे फूड कलर देदेबा ठीक अच्छे कहीं कहले मतीचूर लड्डूटा टे कलरफुल देखा जाए। तो से मुझे फूड कलर देवी जस्ट टे ना पानी देके गोलेवा। तो ये मुझे अल्प अल्प पानी दे भलसे गोले नौ बैटरटा बेसी पतला करवानी जमीती आमर माने क्रिस्पी है भाया से भाया थिकनेस रखिले जाकि बढ़िया भाव में बुंदीटा छोट छोट दाना करिया को पड़े जदि दाना करके इजिली करी हबो ताहले बहुत बेटर करी नेबे। बट जदि आपण माने से भाया कष्ट होची तो ये भाया थोड़ा ट्राई करी बहुत बढ़िया हुए। एक्चुअली कोन की बहुत छोट छोट दाना दरकार बुझले कि। तो दानाटा को एमिति छाणबा बहुत कष्टकर छणारे बाहर करिया बहुत कष्टकर आउ जो छोट छोट छणा दरकार से छणा मो पाखरे नहीं मोर अच्छी प्लास्टिक जोटा कि तली जीव तेलर बोले से तली जीव। तो से मो पाखरे से जाली ना जो मुझे छोट छोट दाना को छाणी पारि। सो मु ना अन्य प्रोसेस करदेवी तो से भी हो जीव। तो ठीक अच्छे तो ये मु तेल रे अल्प अल्प करके छाणी मुझे टाइप ही करुच्ची जोटा कि इजी मेथड आउ इजिली करें मतीचूर लड्डू भी हो पार। आउ खाली जमी लड्डूटा मुझे लड्डू कर हार्ड रखी कारण यहाँ हूँ लड्डू कर मतीचूर लड्डूटा टे सफ्ट सफ्ट हम से एका मेथड टे पाग टे पतला नरम हार्ड एमती हुए बस यही भाया प्रोसेस रे भी थोड़े ट्राए करें मतीचूर लड्डू भी हो एमती लड्डू भी हो। तो मो मतीचूर लड्डू भी यही टाइप यही प्रोसेस करके आपण पाखे आउ केते सेयार करी। एबे लड्डूटा मुझे कर बेसी दिन रखिपारि ताकि बाबू पाखे भोग लगे पारि टाइम ना कि सांगे सांगे न बन पारे तो मुझे भाया बनईकी दे पारि। तो यहाँ रखिले दे पारि। सो से मुझे मेथड यूज कर भल से कड़कड़िया करके फ्राए करनी आउे ग्राइंडिंग कर देखिपे पूरा दाना दाना भाया हो गला। एबे आम या पाग धरवा माने सीरा करवा जोटा कि चीनी सीरा। तो ये कढ़ारे मुझे पानी देछि मीठा आपणकर क्वांटिटी अनुसार दे पारे मु भी मोर क्वांटिटी अनुसार देछि। आउ फटाफट की सीरा बने नेबी। तो गुलमर्च गुंड सॉरी गुजराती गुंड ए ऐड करिछि आउ ता सहित मुझे टिके कलर देछि ताकि मोर लड्डूटा टिके कलर फलर देखा जिवो। तापरे मुझे ड्राई फ्रूट्स किछि नेछि पिस्ता आउ काजू दी रंग मिसेकी नेछि आउ तापरे पाग होई साला परे मु एथिरे लड्डू जो करिया पई जो गुंड कर देथिली सेटा को एथिरे पकै देली आ भल से पाग गोटे देदेली हार्ड पाग देली जेहेतु लड्डूटा को बेसी दिन रखिपारि स्टोर करके।
तो लास्ट को मुझे गुआ घी देती घर गुआ घी जोटा बास्ना बहुत सुंदर लगे आ महाप्रभु पाखे गुआ घी ही लगे घर गुआ घी लगे बहुत भल सो से मुझे 2 चामच देकी भलसे आउ थे टे घाटी देवी ताकि पूरा भल भाव हो ठंडा हो सारापर मुझे थाली काढ़ी हाथ में घी लगे लगे मु गोल गोल कर आकार देवी। तो चलते मुझे बन नहीं सारापर आपण देखुची यार फाइनल लुक आपण मानक आज ब्लॉग केमती लगिला आ रेसिपीटा हेल्पफुल रहा कि नहीं कमेंट करके निहाती कहे। यहीटा हूँ तार लुक आपण मानक देखी दूची। तो ये प्रोसेस रे मोतीचूर लड्डू भी करें। तो चलतु एवं आपण मैंने वीडियो को पूरा तो देखी सारी लास्ट लाइक टी कमेंट करें। मो तरफ समस्त को बाय राधे राधे।